Dear students, welcome to our YouTube channel Soyuti EduTalk. Myself Saurav Chaturvedi, PGT Mathematics in Soyuti Global Academy, Itawa. We are starting chapter 2, that is inverse trigonometric function. So as we have already covered chapter number 1, function. So that entire knowledge will be superimposed on this chapter, inverse trigonometric function. Okay. So firstly, we need to know that trigonometric functions are many one functions. So I am going to show you how it is many one function. Okay. Let us start with y equal to sin x. If we draw the graph of y equal to sin x, as we already know, this is periodic function. After an interval of 2 pi, it repeats itself. तो हम लोग अभी तक वन वन या मैनी वन कैसे चेक करते थे? हम लोग x एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करते थे. तो इसने इस ग्राफ को कितनी जगह कट कर दिया है? एक से ज्यादा बार जगह कट कर दिया है, इसलिए क्या होगा? मैनी वन होगा. ओके, सो एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि किसी फंक्शन का इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब वो वन वन हो. सो वी आर गोइंग टू रिस्ट्रिक्ट द डोमेन ऑफ साइन एक्स, दैट इज रियल नंबर. सो पॉइंट्स टू रिमेंबर आर first all trigonometric functions are many one. So we need to restrict their domain. Second point is the given function and its inverse are always symmetric about the line y equal to x. These two points are to be noted, that all trigonometric functions are many one, so we need to restrict the domain of that function, and also the given function, like for example sin x, y equal to sin x we already know. So for finding the inverse of that function, we will take the reflection of that graph about the line y equal to x. Student should not be confused with, like, if we write sine inverse x, this is never equal to sine x whole inverse, or is never equal to 1 upon sine x. This is purely the inverse function which we have already studied in chapter 1. Now we are going to draw different inverse graphs, like sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, y इक्वल टू साइन एक्स. अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको इसका इनवर्स ग्राफ बनाने वाले हैं. तो पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका ओरिजिनल ग्राफ बनाएंगे. ये हो गया तुम्हारा y इक्वल टू साइन एक्स का ग्राफ. अब हम लोग, क्योंकि हमें इनवर्स का ग्राफ बनाना है, हम लोग y इक्वल टू x के अबाउट इसका रिफ्लेक्शन लेंगे. जब इसका रिफ्लेक्शन लोगे तो रिफ्लेक्शन कुछ इस तरीके का आएगा. तो आप देख रहे होंगे कि जब हमें कोई फंक्शन चेक करना होता है तो क्या करते हैं, हम लोग y एक्सिस के पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हैं. और अगर उस ग्राफ को वो लाइन एक से ज्यादा बार कट करती है तो वो फंक्शन नहीं होता है. तो जब हम लोग इस पर लाइन ड्रॉ करेंगे तो आप देख रहे होंगे कितनी जगह कट कर गया है, मैनी पॉइंट्स पे कट, इनफाइनाइट मैनी पॉइंट्स पे कट करेगा. तो इसलिए इसका इनवर्स अभी एग्जिस्ट नहीं करेगा. तो हम लोग क्या करेंगे, ग्राफ का सिर्फ इतना ही पार्ट कंसिडर करेंगे, फ्रॉम माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू. इसको सेपरेटली बना लेते हैं हम लोग, पाई बाई टू माइनस पाई बाई टू. अभी इसका रिफ्लेक्शन लेंगे अबाउट द लाइन
y इक्वल टू x. जैसे इसका रिफ्लेक्शन लेंगे तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके का बन जाएगा. दिस इज फ्रॉम माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू. दिस पॉइंट विल बिकम 1 एंड दिस विल बिकम माइनस 1. सो डोमेन ऑफ दिस फंक्शन विल बी इक्वल टू फ्रॉम माइनस 1 टू 1 एंड रेंज दैट इज y वैल्यूज दैट विल बी फ्रॉम स्टार्टिंग फ्रॉम माइनस पाई बाई टू एंड एंडिंग टू पाई बाई टू. सेम वे हम लोग कॉस इनवर्स x का भी ग्राफ बना सकते हैं. y इक्वल टू कॉस इनवर्स x. माइनस 1 एंड दिस पॉइंट विल बी पाई. एज वी ऑलरेडी नो कि डोमेन इज द x इंटरवल एंड वी कैन सी x इंटरवल इज स्टार्टिंग फ्रॉम माइनस 1 एंड एंडिंग एट 1. सो डोमेन विल बी इक्वल टू माइनस 1 टू 1 and range will be from 0 to pi. Range is y interval. Now y equal to tan inverse x. Y equal to tan inverse x. These lines, as we already know, are called horizontal asymptotes. Domain of this function will be, domain means the x interval is from minus 1 to 1, minus infinity to plus infinity. So domain will be only L number, range equal to the y values. Y is varying from minus pi by 2 to pi by 2. Sin cos 10, sin inverse cos inverse tan inverse की तो मैं domain और range अच्छे से पता होनी चाहिए numerical लगाने के लिए. Domain is again a real number and range will be from 0 to pi. Now y equal to cosec inverse x. Domain will be all real number excluding the interval minus 1 to 1 and range will be minus pi by 2 pi by 2 excluding 0 because y is always 0 minus pi by 2 to pi by 2 excluding 0. Now last y equal to sec inverse x.
डोमेन विल बी, डोमेन इक्वल टू हो जाएगा ऑल रियल नंबर एक्सक्लूडिंग माइनस वन टू वन, एंड रेंज विल बी जीरो टू पाई एक्सक्लूडिंग पाई बाई टू। ठीक है, तो हम सभी को सबकी इन जितने भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है सभी की डोमेन और रेंज अच्छे से पता होनी चाहिए फॉर सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स। एक क्वेश्चन हम लोग लगाते हैं इसका, क्वेश्चन है फाइंड डोमेन ऑफ एफ एक्स इक्वल टू साइन इनवर्स ऑफ 2x। तो हमें अच्छे से पता है कि y इक्वल टू साइन इनवर्स x जो होता है दैट इज डिफाइंड फॉर x बिलोंगिंग टू माइनस वन टू वन। ठीक, तो जिसमें साइन इनवर्स में जो x होता है वो हमेशा माइनस वन से वन तक होना चाहिए। तो यहाँ पे जो आर्ग्यूमेंट कितना है 2x है, तो 2x को किस रेंज में रहना चाहिए, माइनस वन से वन तक रहना चाहिए। सो वी लाइट एज 2x मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू माइनस वन लेस देन इक्वल टू वन। हमारा डोमेन के लिए x में इंटरेस्ट होता है, सो वील डिवाइड दिस होल एक्सप्रेशन बाई टू, दिस विल बिकम x इज ग्रेटर देन इक्वल टू माइनस हाफ लेस देन इक्वल टू हाफ। सो वील लाइट एज x बिलोंगिंग टू माइनस हाफ टू हाफ, दिस इज डोमेन ऑफ द फंक्शन। हम लोग ये समझ लेते हैं कि साइन इनवर्स एक्स होता क्या है। साइन इनवर्स एक्स, कॉस इनवर्स एक्स, टेन इनवर्स एक्स सब होते क्या हैं? तो हम लिख सकते हैं कि साइन इनवर्स एक्स इज एन एंगल हुज साइन इज एक्स, वो एंगल जिसका साइन लेने पे एक्स आता हो। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे मैंने लिया साइन इनवर्स ऑफ हाफ। हमेशा ध्यान रखना कि साइन इनवर्स, कॉस इनवर्स, टेन इनवर्स इन सभी के आउटपुट हमेशा एंगल आते हैं, दे आर ऑलवेज इक्वल टू एन एंगल। तो साइन इनवर्स हाफ विल बी इक्वल टू, हमें सोचना है कि वो एंगल सोचना है जिसका साइन लेने पे हाफ आता हो। तो हाफ किस एंगल के लिए आता है, 30 डिग्री के लिए। तो रेडियंस में उसको कितना लिखते हैं हम लोग, पाई बाई सिक्स लिखते हैं। मान लो तुम्हें लिखना है कॉस इनवर्स ऑफ हाफ, तो फिर से सोचना है कि भाई वो कौन सा एंगल होगा जिसका कॉस लेने पे हाफ आता हो। तो पता है कि 60 डिग्री के लिए कॉस की वैल्यू हाफ होती है, तो उसको तुम क्या लिखोगे, पाई बाई थ्री। तो हमेशा ध्यान रखना साइन इनवर्स, कॉस इनवर्स, टेन इनवर्स जितने भी ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं इसके आउटपुट हमेशा एक एंगल होता है। अब ये चैप्टर जो है इसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा नहीं है, मोस्टली इसमें फॉर्मूला बेस्ड होता है ये, इसके हम लोग फॉर्मूले देखेंगे और इसको ड्राइव करके देखेंगे ये फॉर्मूले आते कैसे हैं। टाइप वन फॉर्मूले, सबसे पहले साइन इनवर्स ऑफ अगर माइनस एक्स होता है तो साइन इनवर्स के आर्ग्यूमेंट में अगर नेगेटिव होता है तो जो आर्ग्यूमेंट में नेगेटिव होता है वो बाहर आ सकता है, उसको तुम ले सकते हो साइन इनवर्स ऑफ एक्स। सेकंड होता है टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक्स, इसमें भी आर्ग्यूमेंट बाहर आ जाता है। कोसेक इनवर्स, इसमें भी आर्ग्यूमेंट बाहर आ जाता है, नेगेटिव बाहर आ जाता है। ये तो तीन हो गए टाइप जिसमें जो आर्ग्यूमेंट के अंदर जो नेगेटिव का साइन होता है वो बाहर आ जाता है। बाकी जो तीन फंक्शन है जैसे कि कॉस इनवर्स एक्स, कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स, इसको एडजस्ट करने के लिए पाई माइनस, नेगेटिव को एडजस्ट करने के लिए पाई से सब्ट्रैक्ट करना होता है फंक्शन को। अभी हम लोग इसका प्रूफ देख लेंगे क्यों ऐसा होता है। अगला है सेक इनवर्स ऑफ माइनस एक्स, ये होता है पाई माइनस सेक इनवर्स ऑफ एक्स। लास्टली कॉट इनवर्स माइनस एक्स, ये हो जाएगा पाई माइनस कॉट इनवर्स एक्स। चलो ये तो एक तो तीन टाइप के ऊपर फॉर्मूले हो गए जिसमें आर्ग्यूमेंट का जो नेगेटिव होता है वो बाहर आ जाता है, जो नेक्स्ट जो तीन आर्ग्यूमेंट है उसमें पाई से उस फंक्शन को सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो पहले वाले का प्रूफ देखते हैं, जैसे मैंने लिखा साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक्स,
तो मैंने बताया कि जितने भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं इसका आउटपुट एंगल होता है, तो आउटपुट अगर होता है तो इसको हम क्या लिख देते हैं, एंगल को थीटा लिख दिया हमने। साइन इनवर्स जब उस तरफ जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस एक्स इक्वल टू कितना लिखोगे इसको, साइन थीटा लिखोगे। इस नेगेटिव को उस तरफ लेके जाते हैं तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस ऑफ साइन थीटा। आपको पता है कि साइन में आर्ग्यूमेंट में अगर नेगेटिव होता है तो वो बाहर आता है, जो बाहर है वो अंदर भी तो जा सकता है, सो क्या लिखोगे, साइन ऑफ माइनस थीटा। अब इस साइन को इस तरफ लेके आओगे कितना हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, उधर हो जाएगा माइनस थीटा। तो थीटा इक्वल टू कितना हो गया, माइनस ऑफ साइन इनवर्स एक्स। इस थीटा की वैल्यू को आप यहाँ उठा के रख दोगे तो आपका प्रूव हो जाएगा कि साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू होता है माइनस ऑफ साइन एक्स, साइन इनवर्स एक्स। अब ये इसका प्रूफ देख लेते हैं, बाकी इतने भी प्रूफ हैं वो आप खुद से कर लीजिएगा। नेक्स्ट इज कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स, ये वाला। तो कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स, क्योंकि साइन इनवर्स कॉस इनवर्स टेन इनवर्स जितने भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं इसका आउटपुट हमेशा एंगल होता है, तो इसको हम किसके इक्वल लग देंगे, थीटा के इक्वल लग देंगे, ठीक है। तो कॉस इनवर्स उस तरफ जाएगा तो वो कितना हो जाएगा, कॉस थीटा। तो माइनस एक्स विल बी इक्वल टू कॉस ऑफ थीटा। इस नेगेटिव को उस तरफ लेके चलते हैं तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस ऑफ कॉस थीटा। इस चीज़ को हम लोग लिख सकते हैं कॉस ऑफ पाई माइनस थीटा लिख सकते हैं, क्योंकि कॉस 180 माइनस थीटा इज इन सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट इन सेकंड क्वाड्रेंट कॉस इज नेगेटिव, सो विल ब्रिंग दिस कॉस टू दिस साइड, दिस विल बिकम कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू पाई माइनस थीटा। इस थीटा को इस तरफ लेके आते हैं तो कॉस इनवर्स एक्स प्लस थीटा इक्वल टू हो जाएगा पाई। या एक काम कर दो, थीटा इक्वल टू लिख सकते हैं, थीटा इक्वल टू लिख सकते हैं। इस थीटा को इस तरफ लेके आते हैं तो जाएगा पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स। अब ये वैल्यू उठा के यहाँ रख दो थीटा के इक्वल, तो आपको दिख रहा होगा कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। तो ये छह फॉर्मूले हैं, आपको याद होने चाहिए किसी भी न्यूमेरिकल को लगाने के लिए। अब इन और बाकी तीन फॉर्मूले और देख लेते हैं हम लोग, टाइप टू। टाइप टू, साइन इनवर्स ऑफ वन अपॉन एक्स। तो हमें इसको याद करना है कि रेसिप्रोकल ऑफ साइन क्या होता था, रेसिप्रोकल ऑफ साइन वॉज कोसेक, सो वी मे राइट इट एज। याद करने का तरीका है, कैसे आता है वो अभी मैं समझा दूंगा। कॉस इनवर्स ऑफ एक्स हो जाएगा कॉस इनवर्स ऑफ वन अपॉन एक्स, रेसिप्रोकल ऑफ कॉस वॉज सेक, सो दिस विल बिकम सेक इनवर्स ऑफ एक्स। Reciprocal of 10 was cot, so this will become cot inverse x. Same उल्टा भी लिख सकते हैं इसका, जैसे हम लिख सकते हैं कि cosec inverse of 1 upon x कितना हो जाएगा, this will be sin inverse x. Reciprocal of sec inverse 1 upon x will become cos inverse x, and cot inverse of 1 upon x will become tan inverse x. तो आपको ये तीन फॉर्मूले याद रखने हैं, वो आपको याद ही होंगे, तो ये फॉर्मूले आप अपने आप लिख लोगे, बचे हुए तीन हैं, इसको अलग से याद करने की जरूरत नहीं होती है। हम एक का प्रूफ देख लेते हैं, इसका प्रूफ कैसे आता है। साइन इनवर्स ऑफ वन अपॉन एक्स इक्वल टू कोसेक इनवर्स एक्स, ये कैसे आता है, ठीक है। तो हमें पता है कि साइन इनवर्स या कॉस इनवर्स सबका आउटपुट क्या आता है, एक एंगल होता है, तो इसको इसको थीटा के इक्वल लग सकते हैं। वन अपॉन एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, साइन थीटा। अभी हम लोग क्या करें, दोनों तरफ इसका रेसिप्रोकल ले लेते हैं, रेसिप्रोकल लोगे तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, कोसेक थीटा हो जाएगा। थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, कोसेक को इस तरफ लेके आ जाओ, कोसेक इनवर्स एक्स। अभी थीटा की वैल्यू उठा के यहाँ रख दोगे तो प्रूव हो जाएगा आपका कि साइन इनवर्स ऑफ वन अपॉन एक्स इज कोसेक इनवर्स एक्स, ओके। अब इस पे बेस्ड हम लोग एनसीईआरटी की पहली एक्सरसाइज एक बार लगा के देखते हैं क्वेश्चन लग रहे हैं या नहीं लग रहे हैं।
कुछ क्वेश्चन लगाएंगे सिलेक्टेड, बाकी आप लोग खुद से ट्राई करोगे। ठीक है, हम लोग कुछ पहले एक्सरसाइज क्वेश्चन लगाते हैं एनसीईआरटी से। जैसे क्वेश्चन है फाइंड द प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ फॉलोइंग। इसमें पहला है साइन इनवर्स ऑफ माइनस हाफ। तो इतना बहुत क्लियर है हमें कि साइन इनवर्स का आउटपुट हमेशा एंगल आता है। तो अभी हम लोगों ने फॉर्मूला सीखा है कि साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक्स कितना होता है, माइनस ऑफ साइन इनवर्स एक्स होता है। अभी मैंने सीखा है क्योंकि साइन इनवर्स के आर्ग्यूमेंट में अगर नेगेटिव होता है तो वो नेगेटिव किधर होता है, बाहर आ जाता है। सबसे पहले इस नेगेटिव को खत्म करो, तो माइनस ऑफ साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। इसके बाद मैं साइन इनवर्स हाफ हो जाएगा। तो हमें पता है कि साइन इनवर्स हाफ की वैल्यू क्या कैसी होगी, एक एंगल होगा और उस कौन सा एंगल होगा जिसका साइन लेने पे हाफ आता हो, तो वो एंगल कितना होता है, 30 डिग्री होता है। 30 को रेडियन में लिखेंगे, माइनस का पाई बाई सिक्स। नेक्स्ट है कॉस इनवर्स ऑफ माइनस वन बाई रूट टू। तो इसमें आपने देखा है कि साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स में नेगेटिव बाहर आता है, बाकियों में क्या होता है, सेक इनवर्स कॉस इनवर्स और कॉट इनवर्स में नेगेटिव में क्या होता है, पाई से एडजस्ट किया जाता है। जैसे कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स विल बिकम पाई माइनस कॉस इनवर्स एक्स। ठीक, तो इसी फॉर्मूले को हम लोग यूज कर लेते हैं। इस नेगेटिव को मुझे हटाना है तो हम लोग लिखेंगे पाई माइनस कॉस इनवर्स ऑफ एक्स। एक्स कितना है यहाँ पे, वन बाई रूट टू। तो नेगेटिव हट चुका है, अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हमें वो एंगल सोचना है जिसका कॉस लेने पे वन बाई रूट टू आता हो। तो वो होता है 45 को हम लोग लिखते हैं पाई बाई फोर। तो पाई माइनस पाई बाई फोर कितना हो जाएगा, 3π/4 हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन है एनसीईआरटी की पहली एक्सरसाइज में। चलो एक क्वेश्चन और लगा लेते हैं। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन इनवर्स ऑफ रूट थ्री माइनस सेक इनवर्स ऑफ टू। टेन इनवर्स रूट थ्री माइनस सेक इनवर्स ऑफ माइनस टू। तो सबसे पहले तो हमें पता है कि इसमें तो कोई नेगेटिव नहीं है इसके आर्ग्यूमेंट में। हमें पता है कि साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स में नेगेटिव बाहर आता है, पर इसमें नेगेटिव तो है ही नहीं। तो सीधे हमें एंगल सोचना है, वो एंगल जिसका टेन लेने पर रूट थ्री आता हो। तो कौन सा एंगल होता है, 60 डिग्री होता है। 60 डिग्री को हम लोग ले सकते हैं पाई बाई थ्री, यहाँ माइनस लिख लिया। अब एक चीज़ हमें बताइए कि सेक इनवर्स में अगर नेगेटिव होता है तो हम लोग क्या करना होता है, पाई से सबट्रैक्ट करना होता है। दिस विल बिकम पाई माइनस सेक इनवर्स ऑफ टू। ठीक, हम लोग टेंथ में भी साइन कोसेक सेक या कॉट होते थे, उसको रेसिप्रोकल लेके साइन कॉस टेन प्राइमरी फंक्शंस में कन्वर्ट करते हैं उसको। ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे पाई बाई थ्री माइनस पाई माइनस, इसको कन्वर्ट कर लेते हैं रेसिप्रोकल लेके। जब हमने अभी फॉर्मूला सीखा ना कि कॉस इनवर्स ऑफ वन बाई एक्स इक्वल टू होता है सेक इनवर्स एक्स, इस फॉर्मूले को यूज कर लेते हैं। तो उसका रेसिप्रोकल जैसे ही लेंगे किस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉस इनवर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। दिस विल बिकम कॉस इनवर्स ऑफ वन बाई टू। तो हो जाएगा पाई बाई थ्री माइनस, नेगेटिव का मल्टीप्लाई कर दो इसमें, ये हो जाएगा माइनस पाई, ये हो जाएगा प्लस, नेगेटिव नेगेटिव हो जाएगा पॉजिटिव। तो कॉस इनवर्स ऑफ हाफ कितना होता है, 60 डिग्री होता है। 60 डिग्री को हम लोग लिखते हैं पाई बाई थ्री, तो हो जाएगा 2π/3 माइनस पाई, दिस विल बिकम माइनस पाई बाई थ्री। तो इस टाइप के क्वेश्चन है एनसीईआरटी की पहले एक्सरसाइज में, इसको आप लगा सकते हैं। ठीक है, आगे के फॉर्मूले देखते हैं हम लोग। टाइप थ्री फॉर्मूले, इसको कंप्लीट कर लीजिए। कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है आप कमेंट सेक्शन में भेज सकते हैं उसको। साइन इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू होता है पाई बाई टू। नेक्स्ट इज टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉट इनवर्स एक्स इक्वल टू पाई बाई टू। थर्ड इज सेक इनवर्स एक्स प्लस कॉसेक इनवर्स एक्स इक्वल टू पाई बाई टू। इनको याद करने का तरीका ऐसे है कि आप क्या कर सकते हैं, आपको पता है कि साइन 90 माइनस थीटा क्या होता था, कॉस थीटा होता था।
1090 माइनस थीटा क्या होता था, कॉट थीटा। तो एक दूसरे के क्या होते हैं, ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस होते हैं। तो याद कर सकते हो कि साइन इनवर्स कॉस इनवर्स एक्स का सम पाई बाई टू होने वाला है, टेन और कॉट एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, इसलिए टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉट इनवर्स एक्स को हम लोग पाई बाई टू याद कर सकते हैं, और सेक इनवर्स एक्स प्लस कॉसेक इनवर्स एक्स के सम को क्या याद करेंगे, पाई बाई टू। अब ये आता कैसे, इसका एक का प्रूफ देख लेते हैं। साइन इनवर्स एक्स को हम लोग मान लेते हैं कोई एंगल थीटा, साइन उस तरफ जाएगा, साइन इनवर्स उस तरफ जाएगा, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। एक्स इक्वल टू क्या ले सकते हैं, साइन थीटा क्या ले सकते हैं, कॉस पाई बाई टू माइनस थीटा ले सकते हैं, क्योंकि कॉस 90 माइनस थीटा कितना होता है, साइन थीटा। इस कॉस को इस तरफ लेके आओगे कितना हो जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ एक्स इक्वल टू हो जाएगा पाई बाई टू माइनस थीटा। इस थीटा को इस तरफ लेके आ जाओ तो थीटा प्लस कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू हो जाएगा पाई बाई टू। अब थीटा था कितना, साइन इनवर्स एक्स था, तो साइन इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स इक्वल टू पाई बाई टू, ये अपना रिजल्ट आ गया। तो फॉर्मूले कुछ अपने जो टेंथ में और इलेवेंथ में हमने पढ़े थे उसी बेस्ड हमें उसी तरीके से याद करने होंगे। टाइप फोर, टेन इनवर्स एक्स प्लस टेन इनवर्स वाई इक्वल टू होता है, इसके दो केसेस होते हैं, दिस इज टेन इनवर्स ऑफ एक्स प्लस वाई अपॉन वन माइनस एक्स वाई इफ एक्स वाई इज लेस देन वन, सेकेंड इज पाई प्लस टेन इनवर्स एक्स प्लस वाई अपॉन वन माइनस एक्स वाई इफ एक्स वाई इज ग्रेटर देन वन, उसके दो केसेस होते हैं। सेकेंड इज टेन इनवर्स एक्स माइनस टेन इनवर्स वाई, दिस इज टेन इनवर्स ऑफ एक्स माइनस वाई अपॉन वन प्लस एक्स वाई। ये फॉर्मूले काफ़ी यूज होते हैं, याद होने चाहिए आपको। अभी आते हैं टाइप फाइव पे। टू टेन इनवर्स एक्स इक्वल टू आप याद कर सकते हो टेन इनवर्स ऑफ टू एक्स अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर फर्स्ट, सेकंड होता है टू टेन इनवर्स एक्स इक्वल टू साइन इनवर्स ऑफ, यहाँ माइनस होता है, साइन इनवर्स ऑफ टू एक्स अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर, थर्ड होता है ट्वाइस ऑफ टेन इनवर्स एक्स इक्वल टू होता है कॉस इनवर्स ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो ये तीन फॉर्मूले और याद होने चाहिए आपको। इसमें बेसिकली इतने ही फॉर्मूले होते हैं, इसी के बेसिस पे हम लोग क्वेश्चन लगाते हैं, ठीक है। अभी दो चीज़ें और देखिए, प्रॉपर्टीज़, ये चैप्टर वन में हम लोग पहले से ही पढ़ चुके हैं। पहली होती है कि साइन इनवर्स ऑफ साइन एक्स इक्वल टू एक्स होता है, ठीक, और जो एक्स होता है एक्स बिलोंग्स टू होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। सेकंड होता है साइन ऑफ साइन इनवर्स एक्स, दिस इज इक्वल टू एक्स वेयर एक्स बिलोंग्स टू माइनस वन टू वन। इसको समझ लेते हैं कि इन दोनों के आउटपुट डिफरेंट कैसे आए हैं। चैप्टर वन में आपने कैसे पढ़ा था, चैप्टर वन में आपने पढ़ा होगा एफ इनवर्स ऑफ एफ एक्स इक्वल टू एक्स लिखा होगा, और एफ ऑफ एफ इनवर्स एक्स को भी आपने लिखा होगा एक्स। इसको समझ लेते हैं डिफरेंस क्या है। देखिए
एक्स इसके इनपुट में गया, यहाँ आपको पता है एक्स कोई भी रियल नंबर हो सकता है क्योंकि साइन की डोमेन क्या होती है, ऑल रियल नंबर होती है। तो साइन इनवर्स के लिए कोई भी इनपुट अगर दोगे तो वो इनपुट कहाँ से कहाँ तक लेता है, सिर्फ माइनस वन टू वन तक लेता है, और ये आउटपुट क्या देगा, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, उसका आउटपुट आया क्या है, एक्स आया। तो एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, सिर्फ माइनस पाई बाई टू से लेके पाई बाई टू हो सकती है। लेकिन साइन ऑफ साइन वर्स एक्स दिया है, यहाँ पे एक्स एज अ किसका इनपुट है, साइन वर्स एक्स का इनपुट है, और साइन वर्स इनपुट कहाँ से कहाँ तक लेता है, सिर्फ माइनस वन से वन तक लेता है। ठीक है, इसके बाद लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, हमें कौन कौन से सब्सटीट्यूशंस इस्तेमाल करने चाहिए प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए। पहला होता है अगर अंडर रूट के अंदर 1 माइनस एक्स स्क्वायर लिखा हो, तो हम लोग ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करते हैं जिससे कि हम स्क्वायर रूट के बाहर निकल सकें। तो हम लोग सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं एक्स इक्वल टू साइन थीटा या कॉस थीटा। दूसरा होता है अगर अंडर रूट के अंदर लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो हम लोग यहाँ पे एक्स को रिप्लेस कर सकते हैं सेक थीटा से या कोसेक थीटा से। थर्ड होता है अगर लिखा है अंडर रूट के अंदर 1 प्लस एक्स स्क्वायर, तो हम लोग यहाँ सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं एक्स इक्वल टू टेन थीटा या कोट थीटा। फोर्थ होता है अगर अंडर रूट के अंदर 1 प्लस माइनस एक्स लिखा हुआ है, इसका मतलब है हम लोग यूज़ कर सकते हैं एक्स इक्वल टू कॉस टू थीटा। इसकी आइडेंटिटी आपको याद होंगी, 1 माइनस कॉस टू थीटा, हाफ एंगल फॉर्मूले होते हैं, 1 माइनस कॉस टू थीटा होता है अपना 2 साइन स्क्वायर थीटा, और 1 प्लस कॉस टू थीटा होता है 2 कॉस स्क्वायर थीटा। तो कॉन्सेप्ट वाइज इस चैप्टर में इतना ही होता है, इसके बाद हम लोग अब इसके न्यूमेरिकल्स लगाएंगे। ठीक है, अभी क्वेश्चन लगाते हैं इसके। जैसे क्वेश्चन है, राइट द फॉलोइंग इन सिंपलेस्ट फॉर्म। एक चीज का ध्यान रखना, इस चैप्टर से क्वेश्चन आता है, एक तो ये इस टाइप का आता है कि राइट एनी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इन सिंपलेस्ट फॉर्म, या फिर इसका यूज होता है चैप्टर नंबर 5 डिफरेंशिएशन में, जिसमें सबसे पहले हम इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इसके बाद डिफरेंशिएट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, टेन इनवर्स ऑफ अंडर रूट के अंदर है 1 प्लस एक्स स्क्वायर माइनस वन इज बिंग डिवाइड बाई एक्स। तो अभी हम लोगों ने देखा है कि अंडर रूट के अंदर सब्सटीट्यूशन क्या करेंगे, एक्स इक्वल टू अपने पास रखने के लिए है, टेन थीटा भी रख सकते हैं, कॉट थीटा भी रख सकते हैं। चलो एक्स इक्वल टू टेन थीटा रख देते हैं, दिस विल बिकम टेन इनवर्स ऑफ अंडर रूट के अंदर हो जाएगा 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा माइनस वन डिवाइड बाई टेन थीटा, ये हो जाएगा। इसके बाद लिख सकते हैं टेन इनवर्स ऑफ 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा इज sec स्क्वायर थीटा, ये हो जाएगा sec थीटा माइनस वन डिवाइड बाई टेन थीटा। इसके बाद लिखेंगे टेन इनवर्स ऑफ sec थीटा को हम लोग sin cos में चेंज कर लेते हैं, दिस विल बिकम 1 बाई cos थीटा माइनस वन डिवाइड बाई sin थीटा अपॉन cos थीटा। LCM ले लेते हैं, दिस विल बिकम टेन इनवर्स ऑफ एलसीएम लेंगे हो जाएगा 1 माइनस कॉस थीटा डिवाइड बाई साइन थीटा। इस पर हम लोग हाफ एंगल का यूज़ कर सकते हैं, हाफ एंगल फॉर्मूले आपने पढ़ रखे हैं, मैं भी साइड में फिर से लिख दे रहा हूँ। वन माइनस कॉस थीटा विल बिकम 2 साइन स्क्वायर थीटा बाई 2 एंड साइन थीटा इक्वल टू हो जाएगा 2 साइन थीटा बाई 2 एंड कॉस थीटा बाई 2। ठीक, तो इस वाले क्वेश्चन में इन दोनों फॉर्मूले का यूज़ करेंगे, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स 2 साइन स्क्वायर थीटा बाई 2 डिवाइड बाई 2 साइन थीटा बाई 2 कॉस थीटा बाई 2। 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर से साइन चला जाएगा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ टेन थीटा बाई 2। दिस विल टेन इनवर्स 10, अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि एफ इनवर्स ऑफ एफ एक्स इक्वल टू कितना होता है, एक्स होता है, तो ऐसे ये कितना हो जाएगा थीटा बाई 2 हो जाएगा।
हम लोगों ने सब्स्टिट्यूट क्या किया था, सब्स्टिट्यूशन था अपना x इक्वल टू टेन थीटा था, तो थीटा इक्वल टू कितना लिख सकते हो, टेन इनवर्स ऑफ x लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा हाफ ऑफ टेन इनवर्स x। इस तरीके से सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं अभी। सेकंड है टेन इनवर्स ऑफ कॉस एक्स माइनस साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स प्लस साइन एक्स। ठीक, तो एक थीम हमें समझ लेनी चाहिए कि अगर ये बाहर टेन इनवर्स एक्स लिखा है तो इसका मतलब इस पूरी क्वांटिटी को हमें टेन में कन्वर्ट करना चाहिए, क्योंकि हम लोग को ये यूज करना है एफ इनवर्स ऑफ एफ एक्स इक्वल टू हमेशा क्या होता है, एक्स होता है। ठीक, तो इस कॉन्सेप्ट को यूज करने के लिए हमें इस वाली पूरी क्वांटिटी को टेन में कन्वर्ट करना चाहिए। तो अपने पास दो फॉर्मूले अवेलेबल थे 11th में, टेन ऑफ ए प्लस बी कितना होता था, टेन ए प्लस टेन बी अपॉन वन माइनस टेन ए टेन बी। दूसरा था टेन ऑफ ए माइनस बी इक्वल टू टेन ए माइनस टेन बी अपॉन वन प्लस टेन ए टेन बी। तो आप देख रहे होंगे इस सिनेरियो से कौन सा फॉर्मूला मैच कर रहा है, ये कर रहा है, क्योंकि इसमें ऊपर माइनस है और नीचे प्लस है, तो ये मैच कर जाएगा। ठीक, पर दोनों ही फॉर्मूलों में आप नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए वन। तो वन बनाने के लिए क्या करोगे, ये वन तुम्हें चाहिए, तो न्यूमेटर डिनोमेटर को क्या करें, कॉस एक्स से डिवाइड कर देते हैं, डिवाइडिंग न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाई कॉस एक्स, तो हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ वन प्लस टेन एक्स वन माइनस टेन एक्स अपॉन वन प्लस टेन एक्स। अच्छा, इस क्वांटिटी में अगर वन का मल्टीप्लाई करते हैं कोई दिक्कत तो नहीं होने वाली है, हम लोग इस वन को क्या ले सकते हैं, इस वन को 1045 लिख सकते हैं, क्योंकि 1045 होता है वन। तो टेन इनवर्स ऑफ टेन पाई बाई फोर माइनस टेन एक्स अपॉन वन प्लस टेन बाई पाई बाई फोर इंटू टेन एक्स। तो ये पूरी क्वांटिटी आप देख सकते हो, ये पूरा फॉर्मूला बन गया इस पर। ए की वैल्यू तुम्हें दिख रही होगी यहाँ पाई बाई फोर है, और बी की वैल्यू कितनी दिख रही है एक्स। तो दिस विल बिकम टेन इनवर्स ऑफ टेन, ए की जगह रख दोगे पाई बाई फोर और बी की जगह रख दोगे एक्स। ये फॉर्मूला लग जाएगा एफ इनवर्स ऑफ एफ एक्स किसके इक्वल होता है एक्स के, तो यहाँ पे एक्स कितना है पाई बाई फोर माइनस एक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है फाइंड द वैल्यू ऑफ फर्स्ट पार्ट है, एक मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है साइन इनवर्स ऑफ साइन टू पाई बाई थ्री। ठीक है, तो साइन इनवर्स ऑफ साइन टू पाई बाई थ्री हमें निकालना है, तो जरा फॉर्मूले पे आते हैं। अपने पास क्या फॉर्मूला था, साइन इनवर्स ऑफ साइन एक्स इक्वल टू एक्स होता था, बट एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ होनी चाहिए थी, फ्रॉम माइनस पाई बाई टू टू पाई बाई टू, ऐसा हमने सीख रखा था। अगर मैं इसको 2π/3 लिख दूं तो गलत हो जाएगा, 2π/3 इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि ये एंगल जो है वो कितना है 120 डिग्री है, और आप देख रहे हो इसका आंसर सिर्फ -90 से 90 तक होना चाहिए, तो इसका मतलब क्या है, इसमें हम एडजस्टमेंट करेंगे। आइए इसको लिखेंगे साइन इनवर्स ऑफ साइन पाई माइनस पाई बाई थ्री लिख सकते हैं, बिकॉज पाई माइनस पाई बाई थ्री कितना होता है 2π/3 होता है। ठीक है, साइन 180 माइनस थीटा सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, तो उसको लिख सकते हो साइन इनवर्स ऑफ साइन पाई बाई थ्री, तो ये हट जाएगा पूरा। ये अपना पढ़ रखा है ना आपने, एफ इनवर्स ऑफ एफ एक्स इक्वल टू होता है एक्स, आइडेंटिटी फंक्शन। तो एक्स की वैल्यू यहाँ कितनी है पाई बाई थ्री 60 डिग्री, दिस लाइज इन द इंटरवल माइनस 90 टू प्लस 90।
नेक्स्ट एक और एग्जांपल देख लेते हैं इसका। क्वेश्चन 10 3 पाई बाई 4। तो 10 वर्स में आपको पता है कि 10 वर्स ऑफ 10x में इक्वल टू x होता है, पर x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए? माइनस पाई बाई 2 टू यहाँ से यहाँ तक होनी चाहिए। अब अगर डायरेक्ट आप 3 पाई बाई 4 लिखोगे तो वो उस इंटरवल में लाई नहीं कर रही, क्योंकि 3 पाई बाई 4 इज 135 एंड 135 एंगल डजेंट लाई बिटवीन माइनस 92 प्लस 90। सो वी नीड टू मेक सम चेंजेस इन टू दिस आर्ग्यूमेंट। सो विल लाइट एज 10 इनवर्स ऑफ 10 पाई माइनस पाई बाई 4। ओके, दिस विल बिकम 10 इनवर्स ऑफ 10 180 माइनस थीटा। सेकंड क्वाड्रेंट में 10 कैसा होता है? नेगेटिव होता है। सो लिखोगे माइनस ऑफ 10 पाई बाई 4। अब आपने सीखा है कि 10 इनवर्स के आर्ग्यूमेंट में अगर नेगेटिव होता है तो नेगेटिव बार आ सकता है, तो ये हो जाएगा माइनस ऑफ 10 इनवर्स ऑफ 10 पाई बाई 4। तो ये पूरा एंगल कितना बचेगा? सिर्फ माइनस पाई बाई 4 बचेगा। वो माइनस 45 आपको दिख रहा होगा, माइनस 90 से 90 के बीच में लाई करता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं इसका। पूरा चैप्टर फॉर्मूला बेस्ड है, इसलिए इसमें कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं है। फॉर्मूले अच्छे से याद करो और प्रैक्टिस करो। सो ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी के हैं, आप बचे हुए क्वेश्चन ट्राई कर सकते हो। अगर किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। लास्ट इज कॉस इनवर्स ऑफ कॉस 7 पाई बाई 6। ये तीनों टाइप के क्वेश्चन मैं करवा दे रहा हूँ, साइन इनवर्स भी करवा दिया है, टेन इनवर्स भी करवा दिया है, अभी कॉस इनवर्स भी करा देते हैं। तो आपने इसमें पढ़ रखा है कि कॉस इनवर्स ऑफ कॉस एक्स इक्वल टू एक्स होता है, बट एक्स की वैल्यू हमेशा कहाँ से कहाँ होनी चाहिए? जीरो से पाई के बीच में होनी चाहिए। तो अगर तुम डायरेक्ट 7 पाई बाई 6 लिखोगे तो आप देख रहे होगे ये पाई से बड़ा है, तो इंटरवल में लाई नहीं करेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, एडजस्टमेंट करते हैं। कॉस इनवर्स ऑफ कॉस, इसको लिखोगे पाई प्लस पाई बाई 6। कॉस 180 प्लस थीटा किस क्वाड्रेंट में आएगा? थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा। थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, तो वी लाइट एज कॉस इनवर्स ऑफ माइनस कॉस पाई बाई 6। आपको पता है कॉस इनवर्स के आर्ग्यूमेंट में अगर नेगेटिव होता है तो हम पाई माइनस लिखते हैं। ये फॉर्मूला आपको याद होगा, कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू होता है पाई माइनस कॉस इनवर्स ऑफ एक्स। तो इस नेगेटिव हटाने के लिए इसको पाई में से सेपरेट करेंगे, पाई माइनस कॉस इनवर्स ऑफ कॉस पाई बाई 6। अब आपको दिख रहा होगा ये जो एंगल है 30 डिग्री है, 30 डिग्री 0 से लेकर 180 के बीच में आराम से लाई करता है, ये 0 से लेकर 180 के बीच में लाई करना चाहिए। तो पाई माइनस पाई बाई 6 इक्वल टू हो जाएगा 5 पाई बाई 6। 5 पाई बाई 6 इज द एंगल लाइंग इन द इंटरवल 0 टू पाई। एक टाइप क्वेश्चन और लगा लेते हैं। फॉर्मूलों का यूज़ करना है आपको, एनसीईआरटी के एग्जाम्पल लगाओ पहले, उसके बाद एक्सरसाइज लगाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। इजी चैप्टर होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन इनवर्स ऑफ, प्रूव करना है साइन इनवर्स ऑफ 8/17 प्लस साइन इनवर्स ऑफ 3/5 इक्वल टू 10 इनवर्स ऑफ 77/36। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, हम लोग साइन वर्स एक्स प्लस साइन वर्स वाई के ही फॉर्मूले लिख सकते थे, पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मूले याद करने की कोशिश नहीं करनी, जितने फॉर्मूले हैं उसको अच्छे से याद करना है। तो टेंथ में हमने देखा था कि अगर साइन एक्स इक्वल टू अगर हाफ दिया जाए तो ट्रायंगल की हेल्प से हम उसमें अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाल पाते थे। तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ इनवर्स में भी कर सकते हैं। साइन वर्स 8/17 दिया गया है, ठीक है। तो साइन इज अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस, अपोजिट साइड इज 8, हाइपोटेन्यूस इज 17। 17 का स्क्वायर होता है 289, माइनस 64 करेंगे कितना आएगा? 225 आएगा। इसका मतलब ये कितना हो जाएगी? 15 हो जाएगी। और इसमें भी इसका भी ट्रायंगल बना लेते हैं, अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूस, तो ये 3 है, ये 5 है, तो ये कितना हो जाएगा? 4। तो इसको भी हम लोग 10 इनवर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं, इसको भी 10 इनवर्स में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है, यूजिंग ट्रायंगल। तो 10 क्या होता है? अपोजिट साइड अपॉन बेस होता है। तो उसको लिखेंगे 10 इनवर्स ऑफ 8/15 प्लस, इसको भी 10 इनवर्स में कन्वर्ट करते हैं। 10 इनवर्स क्या होता है? अपोजिट साइड अपॉन बेस, दिस इज 3/5। अब हम लोग फॉर्मूला यूज कर लेंगे 10 इनवर्स एक्स प्लस 10 इनवर्स वाई वाला। ये होता है 10 इनवर्स ऑफ एक्स प्लस वाई अपॉन 1 माइनस एक्स इंटू वाई। उसको यूज़ करते हैं 10 इनवर्स
एक्स तुम्हारा ये है, वाई ये है, दोनों को लगाओ जरा, तो हो जाएगा 8y15 प्लस 3y5 अपॉन 1 माइनस 8y15 इंटू 3y5। एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम 15 आएगा, टेन इनवर्स, न्यूमेटर में जो एलसीएम आएगा 15 आएगा, तो इसको लिख सकते हो 24 8 प्लस 9 अपॉन 25 माइनस 8, सो सिंप्लीफाई आप कर लीजिएगा तो आ जाएगा 10 इनवर्स ऑफ 77 अपॉन 36। सिंप्लीफाई कर लीजिएगा आप, ध्यान रखना जब भी साइन इनवर्स या ये क्वेश्चन कॉस इनवर्स में भी हो सकता था तो आपको ट्रायंगल की हेल्प से इसको 10 इनवर्स में कन्वर्ट कर देना होता है। इसको 10 अगर यहाँ माइनस होता तो 10 इनवर्स एक्स माइनस 10 इनवर्स वाई का फॉर्मूला लगा दोगे, अगर प्लस है तो आप 10 इनवर्स एक्स प्लस 10 इनवर्स वाई का लगा दोगे। ठीक है, एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। तो 10 इनवर्स एक्स प्लस 10 इनवर्स वाई के जो प्रूफ है वो आप एनसीईआरटी में दिए गए हैं, आप उसको लगा लेना। ठीक है, उसके प्रूफ आने चाहिए, मैक्सिमम तो मैंने प्रूफ करा दिए हैं, बाकी आप जो एक दो रह गए हैं उसको खुद से कर लेना। जैसे क्वेश्चन है, प्रूफ दैट 10 इनवर्स ऑफ रूट एक्स इक्वल टू 1 अपॉन 2 कॉस इनवर्स ऑफ 1 माइनस एक्स अपॉन 1 प्लस एक्स। तो जितने भी 11th के ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले थे बहुत अच्छे से आपको याद होने चाहिए, अगर आपको वो फॉर्मूले अच्छे से याद नहीं है इसका मतलब है कि आप क्वेश्चन लगा नहीं पाओगे। 12th के फॉर्मूले 11th पे ही बेस्ड हैं। तो जरा देखो, जरा एक फॉर्मूला होता था cos 2 थीटा इक्वल टू होता था 1 माइनस टेन स्क्वायर थीटा अपॉन 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। अगर ये फॉर्मूला अच्छे से याद नहीं होगा तो इस क्वेश्चन में कुछ आप कर नहीं पाओगे। आपको दिख रहा है ये cos इनवर्स है, तो इस पूरी क्वांटिटी को हमें कोशिश करनी चाहिए कि cos बन जाए। अगर cos इनवर्स ऑफ cos x इक्वल टू x होता है आपको पता है, तो अगर ये cos इनवर्स है तो इस पूरी क्वांटिटी को हमें x cos बनाना चाहिए। तो ये फॉर्मूला अपना इस्तेमाल हो सकता है। तो करना क्या चाहिए, हमें इस x को क्या रख देना चाहिए, टेन स्क्वायर थीटा रख देते हैं। सॉल्विंग RHS, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में आप देख रहे हो कुछ ज़्यादा कर ही नहीं सकते, इसमें कोई कौन सा फॉर्मूला लगेगा, कोई फॉर्मूला नहीं लग सकता है। तो राइट हैंड साइड में आप एक्स पुट एक्स इक्वल टू टेन स्क्वायर थीटा, तो RHS इक्वल टू हो जाएगा हाफ ऑफ कॉस इनवर्स 1 माइनस टेन स्क्वायर थीटा अपॉन 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। अब देखो ये जो फॉर्मूला था वो किसके इक्वल आ गया, कॉस टू थीटा के इक्वल आ गया, तो हो जाएगा हाफ ऑफ कॉस इनवर्स कॉस टू थीटा। कॉस इनवर्स कॉस हटके, ये अपना इससे हटके कितना जाएगा, एक्स आता है तो यहाँ पे एक्स कितना दिया गया, टू थीटा, तो हाफ ऑफ टू थीटा, टू से टू कैंसिल हो गया, आ जाएगा थीटा, तो यहाँ से थीटा अलग करते हैं। हमें पता है कि एक्स इक्वल टू दिया गया है टेन स्क्वायर थीटा, तो टेन थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, रूट एक्स हो जाएगा, तो थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, टेन इनवर्स ऑफ रूट एक्स। ये वैल्यू उठा के यहाँ रख देते हैं, अपना आंसर आ जाएगा। एक लास्ट क्वेश्चन और लगा लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने लिखा है फाइंड द वैल्यू ऑफ साइन ऑफ टेन इनवर्स एक्स। तो हम लोगों ने ये भी पढ़ रखा है कि एफ ऑफ एफ इनवर्स एक्स इक्वल टू एक्स होता है, तो कोशिश समझ लो क्या करनी चाहिए, कोशिश हमारी ये होनी चाहिए अगर ये साइन है तो इसको हमें कैसे भी करके टेन में कन्वर्ट करना है, साइन अगर ये है तो इसको साइन इनवर्स में कन्वर्ट करना है कैसे भी करके। और कन्वर्ट करते किससे हैं, जैसे टेंथ में करते थे ट्रायंगल की हेल्प से करते हैं। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, साइन ऑफ टेन इनवर्स एक्स अपॉन वन लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा तुम्हारा अपोजिट साइड, ये हो जाएगा बेस। तो ट्रायंगल की हेल्प से इसको अपोजिट साइड अपॉन बेस लिख लो, अपोजिट साइड है तुम्हारी एक्स और बेस है वन। तो पैथागोरस थ्योरम से ये हो जाएगा अंडर रूट के अंदर
वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब तुम्हें करना क्या है कि टेन वर्स एक्स अपॉन वन को लिखना है साइन इनवर्स में, तो साइन इनवर्स इज अपोजिट साइड अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो दिस विल बिकम साइन ऑफ साइन इनवर्स एक्स अपॉन अंडर रूट ऑफ वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब ये वाला अपना फॉर्मूला लग जाएगा जो हमने चैप्टर वन में पढ़ा था, तो दिस विल बिकम एक्स अपॉन अंडर रूट ऑफ वन प्लस एक्स स्क्वायर, दैट्स ऑल।